बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। कनाडा में मुकीम ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ के पसंदीदा चैनल प्राइम कैनेडा टीवी के साथ मैं हूं काजी नौमान मुजाहिद और आप देख रहे हैं रीबिल्ड नेशन। नाज़रीन, जैसा कि आपको मालूम है, इस प्रोग्राम में हम पाकिस्तान को तरक्की याफ्ता कौमों में शामिल करने की जो कोशिशें हो रही हैं उसके हवाले से लोगों से आपको मिलवाते हैं। हमारे मेहमान और ऐसे माहिरीन हम अपने प्रोग्राम में इनवाइट करते हैं जो कि इन कामों में डायरेक्टली इनडायरेक्टली हिस्सा ले रहे हैं। इसी हवाले से आज जो हमारे प्रोग्राम का टॉपिक है वो इस लिहाज से बहुत इम्पोर्टेंस रखता है कि एक कौम की तामीर या जो एक बिल्डिंग है, नेशन बिल्डिंग है, उसके अंदर औरत का एक बहुत अहम किरदार है। और इस हवाले से आज हम अपने प्रोग्राम में वीमेन डेवलपमेंट के हवाले से डिस्कशन करेंगे। और इस हवाले से आज हमने अपने प्रोग्राम में मदऊ किया है ह्यूमन राइट्स काउंसिल की जनरल सेक्रेटरी मिस ज़ेब रहमान को। आपको अपने प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूँ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत अच्छी काविश है माशाल्लाह, और मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आपने मुझे यहाँ मौका दिया। यू आर मोस्ट वेलकम। अच्छा, बात जो है वो वीमेन डेवलपमेंट की आती है, वीमेन राइट्स की बात आती है। तो वीमेन डेवलपमेंट में अगर हम देखते हैं तो एक एजुकेशन हो गई, हेल्थ हो गई, और जो एक बिज़नेस अपॉर्चुनिटीज़ हैं वो एक औरत को मिलनी चाहिए। इसके हवाले से अगर आप थोड़ी सी और डिटेल इंसाइट शेयर करें कि वीमेन डेवलपमेंट या वीमेन राइट्स की जो बात होती है वो क्या रिक्वायरमेंट है? ठीक है, जिस तरह से आपने ख़ुद कुछ बातों की निशानदेही की कि हम इसमें डेवलपमेंट में उनकी एजुकेशन की बात करते हैं, उनके राइट्स की बात करते हैं। मैं यहाँ ये कहना चाहूँगी कि इससे अगर विमेन की बजाय ह्यूमन देखा जाए तो ये ज़्यादा आसान होगा, क्योंकि अल्लाह ताला ने इंसान को दो अलग अलग कैटेगरीज में पैदा किया है जहाँ मर्द और औरत का फ़र्क दिया गया है। लेकिन अल्लाह ताला ने कहीं भी ये नहीं कहा कि ये इंसान नहीं है। अल्लाह ताला ने दोनों ही को अशरफुल मखलूकात यानी इंसान बनाया है। अब एक तरफ आपने कहा कि उनकी तामीर तरक्की के लिए एजुकेशन का होना बहुत ज़रूरी है। एजुकेशन के साथ साथ दीगर और भी कई अवामिल हैं, जैसे कि आप प्रॉपर ट्रेनिंग, मैं समझती हूँ इस वक्त माशरे की ज़रूरी है। प्रॉपर ट्रेनिंग में आप उनको ज़िंदगी गुजारने के उसूल बता सकते हैं, जिसमें सबसे बेहतरीन बीइंग मुस्लिम हमारे पास जो है वो कुरान पाक ने एक हमारे लिए अच्छा रोल, एक अच्छा टीचर का रोल अदा किया है। साथ ही साथ मैं ये भी कहूँगी कि उनकी जो प्रोफेशनल ट्रेनिंग है उस पर भी ध्यान दिया जाए। ख़वातीन को महज घर तक महदूद ना रखा जाए, उन्हें ये बताया जाए कि उनके राइट्स क्या हैं और फिर उन राइट्स का हुसूल किस तरह मुतवक्को है, ये चीज़ भी हम बिल्कुल ठीक है। जैसा कि अगर हम मलाला के केस को लेते हैं तो बेसिकली उस केस में भी यही हुआ कि ये आवाज़ दिखाई गई, बताई गई, सामने आई कि एजुकेशन जो है उसकी एक कमी है, पढ़ने नहीं दिया जाता, पढ़ने से रोका जाता है। और जब ये बात आगे गई तो नोबल प्राइज़ तक बात चली गई। बेशक इसमें कोई डाउट नहीं है कि ये एक राइट है। इस्लाम भी तालीम पर और मसावी हुकूक के ऊपर इस्लाम भी जो है वो एम्फसाइज़ करता है, ज़ोर देता है, और हमें उसको फुलफ़िल करना चाहिए। लेकिन अगर हम देखते हैं कि जब हम वीमेन एम्पावरमेंट की बात करते हैं, उनके राइट्स की बात करते हैं, तो हम ये देखते हैं कि कुछ चीज़ें जो हैं वो बहुत आउट चली जाती हैं। जैसे कि औरत मार्च का मैं बहुत जिक्र करना चाहूँगा, उसको आप किस नज़रिए से देखती हैं? ठीक है काई साहब, बहुत इंटरेस्टिंग सवाल है। मैं क्योंकि एक लड़की हूँ, एक औरत हूँ, मैं इस पाकिस्तान का एक हिस्सा हूँ, मैं पाकिस्तान की शहरी हूँ, और सबसे बढ़कर मैं एक इंसान हूँ। अब यहाँ पर जो आपने औरत मार्च की बात की, इस औरत मार्च से मैं खुद थोड़ा सा मैं इस चीज़ को समझती हूँ कि इसे शायद पॉजिटिव करने की ज़रूरत है। उसकी मैं मेन रीज़न आपको ये बताऊँगी कि देखिए, औरत, मैंने पहले भी अर्ज़ की कि औरत भी इंसान है। अब जो हुकूक आप मांग रही हैं वो मसावी, जो मैं समझती हूँ कि आपको हुकूक तो उसी दिन मिल गए थे जिस दिन अल्लाह ताला ने सूरह निसा के नुज़ूल को पॉसिबल किया। सूरह निसा में अल्लाह ताला ने आपको जो हुसूल दिए हैं, जो आपके हुकूक हैं, जो आपके फ़राइज़ हैं, अनफॉर्चुनेटली हम अपने फ़राइज़ को तो बिल्कुल भूल जाते हैं, हमें सिर्फ याद रह जाते हैं, तो हमारे हुकूक याद रह जाते हैं। अब क्योंकि औरत के हक की बात हो रही है और औरत मार्च से हम इसको थोड़ा कंसोलिडेट करते हैं, तो औरत मार्च में जो हक मांगा जा रहा है, अनफॉर्चुनेटली वो मसावी नहीं है, वो सुपीरियरिटी के सेंस में आ रहा है। हम वहाँ पर यकसानियत को फोकस कर रहे हैं, हम वहाँ पर अपनी सुपीरियरिटी की फोकस कर रहे हैं। एक छोटा सा मैं यहाँ कहूँगी, एक नारा बड़ा मशहूर हुआ था कि जी अपना खाना खुद गर्म कर लो। तो आप मुझे ये बताइए कि अगर खाना खुद गर्म कर लेते हैं तो फिर अपना खाने के लिए जो सामान है वो कमा भी आप खुद लीजिए, ठीक है? क्योंकि घर अल्लाह ताला ने जो हम लोगों को सबको एक दूसरे का कंपैटिटर नहीं बनाया, हम एक दूसरे के लिए सपोर्टिव बनाया। तो अगर मर्द हमारे लिए खाने की अशिया जो है वो खरीद कर लाते हैं, वो कमा कर लाते हैं,
तो हमारा फर्ज बनता है कि हम उन्हें पका कर दें। अगर वो कमा कर लाना छोड़ देंगे तो ये कौन सा खाना पकाएंगी और वो कैसे गर्म होगा, मुझे तो ये समझ नहीं आता। औरत तो ये भी कहती है कि जो औरत मार्च में भी कहा गया, और उसके अलावा भी एक जनरल परसेप्शन यही है कि वो तो ये कहती है कि मैं कमा भी खुद सकती हूँ। तो इस हवाले से क्या औरत को कमाने का हक नहीं है या उसको कमाने नहीं देना चाहिए? तो यहाँ भी एक कॉन्ट्रडिक्शन जो है वो पैदा होता है, कॉन्ट्रडिक्ट पैदा होता है। उस हवाले से मैं जानना चाहूँगा कि बीइंग अ वुमेन आप क्या समझती हैं कि क्या ये चीज़ सही है, क्या ऐसा होना चाहिए या नहीं होना चाहिए? क्योंकि आपने भी कहा कि वो खाना जो है वो जब वो अपने लिए लाएगा और खुद ही गर्म कर लेगा तो फिर उसे औरत की ज़रूरत नहीं है। इसी तरह औरत भी कह सकती है कि मुझे कमाने की ज़रूरत है, मैं तो खुद कमा सकती हूँ। बिकॉज एजुकेशन पे जो हम कहते हैं कि बिल्कुल हमारी जो लेडीज़ हैं, हमारी जो वीमेन हैं वो एजुकेटेड होनी चाहिए। तो अगर वो एजुकेट होती हैं तो वो फिर वो दे आर एम्पावर इनफ टू अर्न एज वेल। इस हवाले से आप फिर ये दोनों बातें थोड़ी सी कॉन्फ्लिक्ट हो रही हैं। बिल्कुल। अच्छा, यहाँ पर मैं इस बात का जवाब इस तरह से दूंगी कि देखिए, सबसे पहले तो ये कि जब एक औरत कमाने का सोचती है तो अल्लाह ताला ने हमारे पास एक और मिसाल रखी है हज़रत खदीजा तुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की सूरत में, कि उन्होंने हर तरह से नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को सपोर्ट किया। ठीक है। अब हम ये देखते हैं कि वो तिजारत के उमूर में बेहतरी थी, ठीक है, जहां पर उन्होंने हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सपोर्ट किया। अनदर थिंग इज दैट कि अगर आप समझती हैं कि आपकी पढ़ाई आपको सुपीरियर बना रही है, तो देखें पढ़ तो मर्द भी रहे हैं, और हरगिज मैं मर्द के फेवर में नहीं हूं बिल्कुल पूरी तरीके से। मैं दोनों चीजों को मसावी रखकर सोचती हूँ। और मेरे ख्याल से देखिए, यहाँ पर आपने एक बात की कि एक तरफ औरत कहती है कि मैं कमा लूंगी, तो आप कमाइए, आपको कमाने से रोका नहीं गया। लेकिन एक चीज होती है जिसे हम कहते हैं उमूर खानादारी, एक चीज होती है जिसे हम कहते हैं घर की जिम्मेदारी। मुझे ये बताइएगा कि आपने कभी भी किसी औरत को हालत मजबूरी, तो जैसे मर्द भी करता है, यहाँ पर मैं एक और मिसाल दूंगी कि बाप, ठीक है, क्या वो कहता है कि मैं अपने बच्चों को प्यार ना करूं? क्या वो कहता है मैं अपने बच्चों को खाना ना खिलाऊं? जब वो बाप होकर, मर्द होकर ये काम कर रहा है, तो आप औरत होकर उसका सपोर्ट क्यों नहीं करती? यहाँ अल्लाह ताला ने हम दोनों को, हम सबको सपोर्ट के लिए भेजा है, एक दूसरे को निगेट करने के लिए नहीं। और अगेन मैं अपनी पहली बात को दोबारा यहाँ पर कहूंगी कि मैंने आपसे पहले भी कहा था कि सिर्फ तालीम जरूरी नहीं है, तालीम के साथ तरबियत भी जरूरी है, ट्रेनिंग भी जरूरी है। उसकी कमी है, कुव्वत बर्दाश्त की कमी है, जिसकी वजह से आज की औरत चीख चीख कर मसावी हुकूक नहीं, अपनी सुपीरियरिटी मांग रही है, जो कि इंतहाई गलत है। अगर मर्दों की सूरत में देखा जाए तो मर्द पर औरत को फौकियत चाहिए। अब आप मुझे बताइए ये कहाँ का कानून है? मर्द को औरत पे या औरत को मर्द पे फौकियत चाहिए? मर्द को औरत पर फौकियत चाहिए। ये बात मैंने इस सूरत में कही कि औरत को रोकने वाला भी मर्द है। ठीक है। अब औरत अगर एक तरफ से अपनी सुपीरियरिटी चाह रही है तो दूसरी तरफ से मर्द अपनी सुपीरियरिटी चाह रहा है। हमें दोनों को मसावी रखना है। ठीक है। दोनों अगर एक दूसरे के ऊपर कॉन्फ्लिक्ट करते हैं तो आप इसी सवाल का, मैंने ये आपसे सवाल पूछा कि कहाँ का कानून है कि आप एक दूसरे पर बढ़ चढ़ कर सबकत ले जाना चाहते हैं? ठीक है। इस हवाले से मेरा एक सवाल ये है कि अगर हम इस्लाम को देखते हैं, ये बात की भी जाती है नॉर्मली कि अगर हम इस्लाम में देखते हैं तो इस्लाम में मर्द को एक थोड़ा सा एक यूँ कह लीजिए कि थोड़ी सी बर्तरी दी गई है इस्लाम में। तो अगर हम मसावी की बात करते हैं, बिल्कुल 100% इक्वलिटी की बात करते हैं, नो डाउट कि वो राइट्स की बात हो रही है। उसमें जो इस्लाम ने एक सरबराही वाला जो दर्जा दिया है वो एक बेशक है। तो हमने ये नोट किया है कि नॉर्मली उन चीज़ों को भी अब डिनाई किया जा रहा है। क्या हम मज़हब के दायरे में रहते हुए ये पॉसिबिलिटी हम ला सकते हैं कि ये 100% इक्वल हो जाए? अब इसी सवाल से ही, आपके सवाल से ही जवाब निकालते हैं। आपने कहा कि अल्लाह ताला ने इस्लाम में, क्योंकि इस्लाम और कुरान हमारे लिए कंप्लीट एक ज़ाब्ता हयात है, ठीक, हमारी ज़िंदगी को संभालना अल्लाह ताला ने इसी तरह से चाहा कि उन्होंने हमें एक सहीफ़ा दे दिया कि अब आपने ज़िंदगी, क्योंकि जाहिर है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद अब कोई और नबी नहीं आएंगे, तो हमें ये राह मिल गई। यहाँ पर अल्लाह ताला ने मर्द को जो फौकियत दी है वो किस तरह से दी है? अल्लाह ताला ने मर्द को फौकियत, अगेन मैं उसी बात पर आऊंगी, इसलिए दी क्योंकि उसे पूरे घर की सरबराही का निज़ाम दिया है। ठीक है। हरगिज ये नहीं कहा कि तुम अपने जोरे बाजू पर उससे ज्यादा सबकत ले जाओ। ठीक है। अल्लाह ताला ने जब औरत को सिन्फ़े नाजुक कहा है, आप देखिए कि अब हार्डली, बहुत कम मैं कहती हूँ, शाज़ो नादिर है मैंने कभी किसी मर्द की आंखों में आंसू देखे, अगर देखा है तो वो माँ के लिए देखा है।
बिल्कुल सही। तो आप मुझे बताइए कि औरत का दर्जा तो ऑटोमेटिकली ऊपर हो गया कि उस माँ के लिए वो मर्द जो कि अपने जोरे बाजू पे काम करता है उसकी आंखों में आंसू आ जाते हैं। ठीक है। फिर अगर ये औरत, ये सिन्फ नाजुक, अगर उस मर्द को जो नखरे दिखाती है, मैं क्लियरली ये बात कहना चाहूंगी, तो वो नखरे उस नौयत के दिखाए कि वो उसको मोहब्बत दे, ना कि उस पर गुस्सा निकाले। और गुस्सा उसी सूरत में निकला जाता है जिस तरह से आपने ये बात की कि अल्लाह ताला ने जब एक निज़ाम हमारे लिए बना दिया है कि आपके लिए ये निज़ाम बेहतर है, तो जो लोग इस निज़ाम से, जो इस्लाम से राह फरार चाहते हैं, वो इस निज़ाम को बेस बनाकर इससे दूर निकलते चले जाते हैं। अच्छा जी, यानी आपने इस पॉइंट को कहा कि बाज़ लोग जो है वो इस पॉइंट को बेस बना के, जो अल्लाह ताला ने थोड़ी सी सुप्रीमेसी दी है, बिल्कुल उसको बेस बना के एक्चुअली वो बिल्कुल ही एक राय फरार बिल्कुल ऐसा ही है। और बिल्कुल इस दायरे से बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये। तो बेसिकली इसको एब्यूज करते हैं वो इस पॉइंट को। बिल्कुल ऐसे ही है, बिल्कुल ऐसे ही है। तो लेकिन अगर बिल्कुल, चूंकि इसमें कोई दो राय नहीं है कि जो इस्लाम का बताया हुआ तरीका है, जो अल्लाह का बताया हुआ तरीका है, जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बताया हुआ तरीका है, उससे बेहतर तरीका ता क़यामत कोई हो ही नहीं सकता। तो उन्होंने जब ये चीज़ बता दी है तो बेशक वो ज़िंदगी गुजारने का बेहतरीन तरीका है। बट मेरा सवाल स्टिल, मैं थोड़ी सी क्लैरिफिकेशन इस पे चाहूँगा कि वो जो थोड़ी सी सुप्रीमेसी वाला सिलसिला है, और आज जो औरत मार्च में या जहाँ कहीं भी जब बात होती है मर्द और औरत के हुकूक की बात होती है, तो वहाँ बिल्कुल 100% इक्वल होने की बात की जाती है। तो कौन सी चीज़ को फॉलो किया जाए? ठीक है काजी साहब, इसको मजीद इलेबोरेट करते हुए मैं बहुत ही क्लियर सी एग्जांपल दूंगी। अगर औरत अपना हक मांगती पढ़ाई के लिए, अगर औरत अपना हक मांगती अपने हुकूक के लिए, अगर औरत अपना हक मांगती कि मैं बेहतर घर चला सकूं, तो शायद मैं इनके नारों के साथ खड़ी होती, इनके साथ खड़े होकर नारे लगाती। लेकिन इन्होंने मांगी अपनी फौकियत, इन्होंने कहा अपना खाना खुद गर्म कर लें, इन्होंने कहा कि मैं अपने काम खुद करूंगी, तुम अपनी जिम्मेदारी खुद उठाओ, ये कहती हैं। अब एक मैं यहाँ हदीस की भी एग्जाम्पल कोट करना चाहूंगी कि जहाँ अल्लाह ताला ने मुझे पर्दे का हुक्म दिया, वहाँ अल्लाह ने तुम्हें आंखें नीचे रखने का हुक्म दिया, नजरें नीचे रखने का। मुझे ये बताइए कि क्या ये पर्दे पूरे कर रही हैं? अगर तो ये पर्दे पूरे कर रही हैं, तो ऐसे मर्द जो उस सूरत में भी उन पर किसी तरह से अब्यूज करते हैं, किसी तरह से उनको ह्यूमिलिएट करते हैं, हैरास करते हैं, वहां ये चीज लागू होती है। तो आपकी लड़ाई पूरी दुनिया के मर्दों से नहीं है। औरत को यहाँ इक्वालिटी चाहिए उसकी पढ़ाई में। आप मुझे बताइए, क्या कोई वालिदैन चाहेंगे कि उनकी बेटी दुनिया में आगे ना बढ़े? मेरे वालिदैन, मेरी वालिदा खुद एक वर्किंग वुमेन है, इसके साथ साथ मैंने जितना खूबसूरती से उन्हें घर चलाते देखा है, मैंने शायद किसी दूसरी हाउसवाइफ को नहीं देखा। तो इससे मुझे ये सीखने को मिला कि एक तरफ मेरे वालिद मेरी वालिदा पर मुकम्मल एतमाद करते हैं कि ना सिर्फ घर के उमूर बल्कि बाहर के जितने काम हैं, अगर वो काम करना चाहती हैं, वो स्टडी करना चाहती हैं, वो कुछ काम दूसरा अपना प्रोफेशनल वर्क करना चाहती हैं, तो मेरे वालिद उनको नहीं रोकते। तो यहाँ से मैंने अपने घर में एक कामिल औरत और एक कामिल मर्द का रूप देखा है। जो आवाज उठाने वाले हैं उनसे मेरा छोटा सा सवाल ये है कि आपको चाहिए क्या, मसाबात या बर्तरी? अगर आप इनके नारे देख लें तो आपको बर्तरी साफ नजर आती है। मर्दों का ये दावा है, ये कहना है कि जब औरत पढ़ती है तो कहती है कि मुझे कमाना है, जब वो कमाने पे आती है तो वो फिर मर्द को बिल्कुल डिग्रेड तस्वुर करती है। और ये एक काफ़ी स्ट्रॉन्ग वाइब है इसके पीछे। अगर मैं बीइंग मेल अगर मैं बात कर रहा हूँ तो यकीनन ऐसी बातें होती हैं और सुनने में आती हैं। ये फीडबैक पहुँचता है कि ऐसा देखा जा रहा है, नॉर्मली हमारे मुआशरे में ऐसा होता है कि जो औरत पढ़ लिख जाती है, वो अगर जॉब की तरफ आ जाती है, वो अगर कमाने लग जाती है, तो वो मर्द को बिल्कुल डिग्रेड कर देती है, या उसकी कोई वैल्यू जो है वो उसकी नज़र में नहीं होती। क्या इसमें सदाकत है? नंबर 1। नंबर 2, अगर सदाकत है तो ऐसा क्यों है? ठीक, आपने ये कहा कि जब औरत पढ़ लिख जाती है तो वो मर्द को डिग्रेड कर देती है। मेरा आपसे एक छोटा सा, बिल्कुल ऐसे ही है। मैं आपको इस चीज़ को एक छोटे से सवाल की सूरत में मैं आपसे पूछना चाहूँगी। मुझे ये बताइएगा कि वो कौन सी औरत है जो कि पढ़ लिख कर ऐसा करती है? क्योंकि अगर वो पढ़ लिख कर तालीम हासिल करती है तो वो ऐसा कुछ नहीं करेगी। हाँ, अगर वो पढ़ लिख कर एटीट्यूड कमाने लगती है तो फिर शायद ऐसा मुमकिन है। दूसरा ये है कि आपकी तालीम का आपकी डिग्री से कोई वास्ता नहीं होता। तालीम तो घर बैठी औरत को भी मिल जाती है। तालीम तो उस औरत के पास भी होती है कि जो घर से बाहर निकलते हुए अपना दुपट्टा अपने सर पर रख लेती है। बहुत अच्छी बात। अब कंपैरेटिवली आप देखिए कि एक लड़की के पास पीएचडी की डिग्री है लेकिन वो जीन्स और शर्ट में निकल रही है बाहर, उसे दुनिया देखेगी। और एक लड़की ऐसी है कि जिसने घर में रहकर अपनी तालीम मुकम्मल की है, महज ये कि उम्र खानदारी और उसको अपनी चंद उसूल मालूम है।
अब उस लड़की ने अबाया नहीं पहना लेकिन उसके सर पर दुपट्टा है, तो अब आपको यहाँ दो चीजें समझ में आती हैं, आप किस औरत की इज्जत करेंगे, ये मेरा सवाल आपसे होगा। ऑब्वियसली बिल्कुल। तो अब वो औरत चीख चीख कर आपसे कहती है कि मुझे आजादी चाहिए, तो मेरी बहनों आजादी तो आपको ऑलरेडी मिल चुकी है, आप मर्दों के शाना बशाना उनकी जैसी ड्रेसिंग करके बाहर निकल रही हैं, और कौन सी आजादी चाहिए। फिर जहां तक बात आती है डिग्रेड की, तो यहाँ मैं कहूंगी मैंने शुरू से अभी तक एक पॉइंट को पकड़े रखा है, वो ये कि ट्रेनिंग ट्रेनिंग ट्रेनिंग। अगर मैं अपने घर में एक कामिल मर्द को देखती हूँ अपने वालिद की सूरत में, तो लाजमी सी बात है कि जिस मर्द के साथ मेरी शादी होती है मैं उसे भी अपने वालिद के जैसा ही कामिल देखना चाहूँगी। बिल्कुल ठीक है, बहुत अच्छी बात की आपने। जो एक औरत के पढ़ने की जो बात हुई, तालीम की बात हुई, मैं हरगिज़ इसके ख़िलाफ़ नहीं हूँ, बिल्कुल ठीक है, और कोई भी इसके ख़िलाफ़ नहीं है। बेशक तालीम याफ्ता माएँ होंगी तो हमारी कौम तालीम याफ्ता होगी, उनके बच्चों को अच्छी तरबियत मिलेगी, क्योंकि एक मर्द जो तालीम हासिल करता है वो उससे यकीनन एक कोई पेशा अख्तियार करता है, अपने लिए कमाने के ज़रिए ढूंढता है, लेकिन जब एक माँ पढ़ी लिखी होती है तो वो एक कौम की तामीर करती है, क्योंकि उसके जो बच्चे होते हैं, चाहे वो मेल हो चाहे फीमेल हो, वो आगे चल के उन्होंने इस कौम के धारे में शामिल होना है, और अगर वो पढ़े लिखे होंगे तो हमारी कौम यकीनन तरक्की करेगी, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन अगर औरत ये कहती है, जो कि औरत मार्च के अलावा भी, मैं सिर्फ उस पर्टिकुलर अब फेज से हटते हुए सवाल करूँगा कि अगर हम आज देखें तो आज औरत का कहना यह है कि चूँकि मर्द पढ़ लिख रहा है, मैं भी पढ़ लिख रही हूँ, वो पढ़ लिखने के बाद एक जॉब कर रहा है तो मैं भी जॉब करूँगी। अगर मर्द पढ़ लिख के जॉब कर रहा है और औरत भी जॉब कर रही है तो फिर उमूर खानादारी को कौन देखेगा और घर कौन चलाएगा? ठीक, इस सवाल का भी एक छोटा सा लेकिन मुकम्मल जवाब मेरे पास ये है कि देखें, जब मर्द पढ़ा लिखा होता है तो वो ना सिर्फ अपना घर चलाता है कमाई की सूरत में, बल्कि अपने घर को खुद मुख्तार रखता है, अपने घर वालों को भरपूर ताउन देता है। और जब औरत पढ़ी लिखी होती है तो वो सिर्फ बाहर जॉब नहीं करती, उसका कमाल ही यही होता है कि वो घर से बाहर और घर के कामों को यकजा करके बेहतरीन और खूबसूरती से चला सकती है। जब खूबसूरती से चलाती है तब उन्हें देखकर पता लगता है कि ये औरत मुकम्मल। बिल्कुल ठीक है, बहुत अच्छी बात आपने कही, और मुझे अंदाज़ा ये हो रहा है इन तमाम बातों के बेसिकली बहुत एक फ़ाइन लाइन है, उस लाइन को क्रॉस किए बगैर भी हम तमाम मामलात को लेकर चल सकते हैं और तमाम चीज़ें पूरी हो सकती हैं, और उस लाइन को क्रॉस करना ज़रूरी नहीं है। उस लाइन को क्रॉस करने के नतीजे में हम अपन बाज़-औक़ात खुदा न खास्ता हम जो है वो इस्लाम से भी एक तरीके से समझ लें कि एक तज़ाद कर रहे होते हैं, और अगर देखा जाए तो आजकल की ज़िंदगियों में जो नाचाकियाँ, कुछ गलत फहमियाँ जो क्रिएट होती हैं, वो शायद इसी रीज़न में है कि हम एक फ़ाइन लाइन को क्रॉस कर जाते हैं। तो लिहाजा मेरा अपना कंक्लूजन आपकी तमाम बातों से ये निकल रहा है कि इन तमाम चीज़ों में जो ये हुकूक की जो बात हो रही है, इसमें एक बहुत फ़ाइन लाइन चल रही है, बिल्कुल, जिसके अगर आप अंदर हैं तो आप बिल्कुल इस्लाम के हिसाब से भी, ज़िंदगी के हिसाब से भी आप कामयाब और बेहतर ज़िंदगी गुजार सकते हैं। और अगर आप उस फाइन लाइन के दूसरी सिमत चले जाते हैं तो आप यकीनन एक गलती की तरफ, एक तज़ाद की तरफ, एक लड़ाई की तरफ, एक झगड़े की तरफ चले जाते हैं। तो मैं ये चाहूँगा कि आप एक लास्ट सेंटेंस में जो है वो इस तमाम उसको एक कंक्लूड करते हुए एक मैसेज हमारी कौम की औरतों को क्या देना चाहेंगे? ठीक है, बहुत शुक्रिया खालिद साहब, आपने वक्त दिया है मुझे यहाँ, और आपने इस टॉपिक पर, जो कि इंतहाई बहुत ही अहम टॉपिक है, बहुत ज़्यादा मैं समझती हूँ कि कंट्रोवर्शियल भी है, क्योंकि हम जब इस बारे में बात करते हैं तो बजाते खुद मेरे ऊपर कई बार तनकीद आती है। मे बी कि मेरे इस प्रोग्राम के बाद कमेंट्स में जो है वो बहुत सारी चीज़ें मेरे खिलाफ भी आ जाए। बिल्कुल, तो यहाँ मैं सिर्फ एक छोटी सी बात कहूँगी कि देखिए, हुकूक की बात हो रही है, और इस वक्त औरत के हुकूक जो असल मायनों में कहीं पर स्नैच किए जा रहे हैं तो वो कश्मीर है। बिल्कुल ठीक। कश्मीर में आप देखिए एक नया कॉन्सेप्ट जो कश्मीर से ही आया है, हाफ विडो का, मैं और आप नहीं जानते थे, लेकिन अब हमें पता लगा है कि हाफ विडो का भी एक कॉन्सेप्ट है, जहां उस औरत को यही नहीं मालूम कि आया कि अब वो ब्याहता रही है या नहीं रही, उसका शौहर जिंदा भी है या नहीं रहा। दूसरा, वहां पर हमारी माँ बहनों की इस्मत दरी की जा रही है, वो हक मांगे। ये मैं तो बहुत अच्छा पॉइंट आ गया है, और आप चूंकि ह्यूमन राइट्स काउंसिल से आपका ताल्लुक है तो मैं चाहूँगा कि मैं इस हवाले से एक सवाल भी ऐड कर लेता हूँ कि अगर हम देखते हैं पाकिस्तान में जो वीमेन राइट्स की बात होती है, वीमेन एजुकेशन की बात होती है, एम्पावरमेंट की बात होती है, SDGs में भी इस चीज़ के हवाले से जो है वो एक पर्टिकुलर वो रखा गया है, तो दुनिया पाकिस्तान पे बहुत ज़ोर देती है, और पाकिस्तान ही का एक हिस्सा
जो कश्मीर है, बिल्कुल, जहाँ पर के मोर देन अ ईयर कर्फ्यू लगा हुआ है, और वहाँ पर मतलब काउंटलेस, अगर मैं बात करना चाहूँ तो शायद वक्त कम पड़ जाएगा कि वहाँ जिस तरह से इंसानी हुकूक की का जो एक तरह से जनाजा निकाल दिया गया है, बिल्कुल, तो वहाँ पर उसी दुनिया का जो पाकिस्तान के अंदर जो इन चीज़ों को इन हुकूक के लिए बहुत ज़ोर दे रही है कि इनको फुलफ़िल कराया जाए, इनको पूरा किया जाए, वही दुनिया पाकिस्तान के उस हिस्से पर जो कि एक ऑक्यूपाइड हिस्सा है, वहाँ पर इन तमाम चीज़ों को, इन जिम्मेदारियों को या इन इस तरह का ज़ोर प्रेशर देती नज़र नहीं आती। ये दोहरा मायार क्यों है? ठीक है, इसकी एक बड़ी वजह ये भी है क्योंकि हम एक बड़ी लॉन्ग रन का हिस्सा हैं। हमें शायद ख़बरों में रहना, स्कैंडल बनना बहुत ज़्यादा पसंद होता है। माजरत के साथ हमारे नारों का मकसद कश्मीर की अगर आज़ादी होता तो वो तो हम पहले ही हासिल कर चुके होते हैं। हमारे नारों का मकसद होता है कि हम स्ट्रीम लाइट पर रहें, हम लाइम लाइट पर रहें। हमारी जो इस नाम से, इस नारे से कई तंजीमों ने अपनी सियासत चमकाई है, कई तंजीमों ने अपना बिजनेस चमकाया है। अगर वाकई कश्मीर मांगने निकले होते तो क्या एक बेटी की इस्मत दरी पर कश्मीर हासिल करना मुसलमानों के लिए मुश्किल था? बिल्कुल नहीं था। तो मेरा सवाल यहाँ इन लोगों से है जो ये प्रोग्राम देख रहे हैं, ओवरसीज़ हमारे जो बहन भाई जो सपोर्ट करते हैं। देखिए, जब इंसान करीब होता है ना तो उसे पता नहीं लगता, जब वो मुल्क से दूर होता है, जब वो माँ से दूर होता है तो माँ की याद सताती है। तो आज माँ की एक बेटी, माँ का एक बेटा कश्मीर में मजलूम है, महकूम है। खुदारा मेरी हाथ जोड़ के आप लोगों से गुजारिश है कि उन लोगों के लिए सोचें। और ये जो औरत मार्च वाली मेरी बहनें कहीं बैनर लेकर खड़ी हो जाती हैं, छोड़ दें, खाना वो खुद गर्म कर लेगा। इस वक्त आपकी वो बहन जिससे उसके तन पर से चादर छीनी जा रही है, उसके लिए आवाज उठाइए। हम सब आपके साथ हैं, पूरी दुनिया आपके साथ है। बहैसियत औरत, बहैसियत एक लड़की, मैं आपके साथ हूं कि अगर मुझे अपने खून के आखिरी कतरे तक लड़ना पड़ा तो मैं तैयार। माशाल्लाह, माशाल्लाह, माशाल्लाह। अल्लाह ताला ये जज्बा सबको अता फरमाए। मेरा सवाल का एक हिस्सा जो है वो अपनी जगह कायम है कि दुनिया का जो दोहरा मायार है, पाकिस्तान के अंदर वो ये कहता है कि एक इन हुकूक में 19-20 भी कोई फ़र्क नहीं होना चाहिए और ये मिलने चाहिए। इस पर एक ज़ोर दिया जाता है, इसके ऊपर मुख्तलिफ़ किस्म की इवन पाबंदियाँ लगाने तक की बात की जाती है। लेकिन पाकिस्तान ही के एक हिस्से पे जो दुनिया की का जो प्रेशर है वो बिल्कुल वहाँ पर नहीं चलता। तो ये दोहरा मायार, क्या ये किसी सियासत का हिस्सा है या इसको आप क्या नाम देना चाहेंगे? ऐसा क्यों है? बिल्कुल, मैंने आपसे अपने सवाल में ही ये बात अर्ज की थी अपने जवाब में कि देखिए, लोग अगर इस नारे पर काम कर रहे होते तो वाकई काम कर लेते ना, लेकिन हम इस नारे पर काम नहीं कर रहे। बिल्कुल, ये जो दुनिया है ना, ये असल में कश्मीर को बस एक लाइमलाइट रखा गया है। कश्मीर पर सियासत अगर ये नहीं होगी तो हम अपने आप को ब्रेकिंग कैसे शो करेंगे, हम अपने आप को हॉट पोटैटो कैसे बनाएंगे? तो दिस इज द पॉइंट, दिस इज द कॉन्सेप्ट। हमें अपने जहनों की ट्रेनिंग की जरूरत है, आने वाली नस्लों की तरबियत की जरूरत है। तालीम तो हम दे रहे हैं लेकिन तरबियत की जरूरत है। हमें बताना होगा कि अब मेरा ख्याल है अब वो वक्त आ गया है कि मसला कश्मीर जो हम सुनते आ रहे हैं, आप सुनते आ रहे हैं, अब इसे खत्म किया जाए। अब आज़ादी है कश्मीर की बात होनी चाहिए। बिल्कुल ठीक है, बहुत शुक्रिया ज़ेब रहमान, आपने हमारे प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला और बहुत बेहतरीन बातें आपने की। बेशक इस प्रोग्राम या इस टॉपिक के हवाले से जो है वो कोई बेहतरीन मेहमान जो है वो आपसे बेहतर नहीं हो सकता था, क्योंकि इसमें ह्यूमन राइट्स के साथ साथ आप एक लेडी भी हैं, तो आपसे बेहतर जो एक इंसाइट मिली। और प्लस मुझे बड़ा अच्छा लगा, नॉर्मली जब हम इस टॉपिक पे बात करते हैं कहीं पर तो एक कॉन्फ्लिक्ट आ जाता है और मेल फीमेल वाली एक बहस छिड़ जाती है, लेकिन आपने बहुत अच्छे तरीके से इस बात को हाईलाइट किया कि वो जो एक फ़ाइन लाइन वाली मैंने जो बात की। तो नाज़रीन, बेशक इंसान के हुकूक हैं, इंसान को उसके हुकूक मिलने चाहिए, इसी तरह औरतों को भी हुकूक मिलने चाहिए। औरतों को बेशक एजुकेशन मिलनी चाहिए, उनको हेल्थ मिलनी चाहिए, उनका राइट है। बेशक उनके साथ जो जालिमों वाला रवैया रखा जाता है हम उसके हक़ में बिल्कुल नहीं है, हरगिज़ उसके हक़ में नहीं है। लेकिन बाज़ जगहों पर इन चीज़ों को एब्यूज़ किया जाता है और एक फ़ाइन लाइन का जिसका मैंने इस प्रोग्राम में ज़िक्र आया उसको बाज़ औक़ात हम क्रॉस कर जाते हैं। तो बेशक उस फ़ाइन लाइन के अंदर रहते हुए भी ज़िंदगी की कामयाब जो एक प्रैक्टिस है वो बेशक मुमकिन है। इस दुआ के साथ कि अल्लाह ताला हमारी नेशन को, हमारी कौम को इस हवाले से हिदायत अता फ़रमाए और हम लोग कुरान और सुन्नत की रोशनी में
हिदायत लेते हुए अपनी ज़िंदगी को कामयाब बनाते हुए अपने मुल्क को कामयाबी की तरफ लेके जाएँ। काजी नोमान मुजाहिद को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।